तो आपको बता दें कि ट्रेन के डिब्बे के पीछे एक्स का निशान क्यों होता है। इन सब के अलावा ट्रेन के लास्ट डिब्बे में LV भी लिखा होता है, जिसका फुल फॉर्म होता है लास्ट व्हीकल। इसका मतलब यह हुआ कि यह ट्रेन का अंतिम डिब्बा या फिर बोगी है। अगर स्टेशन पर आने वाली ट्रेन में एक्स निशान वाला डिब्बा या LV लिखा हुआ डिब्बा नहीं दिखाई देता है, तो इसका मतलब यह हुआ कि ट्रेन पिछले स्टेशन से पूरी नहीं आई है। ट्रेन के कुछ डिब्बे ट्रेन से अलग होकर पीछे रह गए हैं। ऐसी स्थिति में ट्रेन कर्मचारी आपातकालीन कार्यवाही शुरू कर देते हैं।